दोस्तों CNC मशीन में प्रोग्राम कैसे ओपन करना है मैं आपको बताता हूँ। प्रोग्राम मैनेजर में जाना है। सबसे पहले प्रोग्राम ओपन करने के लिए प्रोग्राम मैनेजर में जाना है। पार्ट प्रोग्राम के ऊपर कर्सर ले जाना है, एरो की से ओपन करना है। अब इसमें से आपको जो भी प्रोग्राम ओपन करना है उसके ऊपर कर्सर ले जाके, एरो की से कर्सर ले जाके ओपन का बटन दबा देना ताकि वो प्रोग्राम जो है वो ओपन हो जाएगा।